I'm not afraid.
बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला तेरा बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला तेरा बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला तेरा बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला यीशु जी तेरा बल्ला झूके चंगी हो जावागी यीशु जी तेरा बल्ला झूके चंगी हो जावागी ओ यीशु जी तेरा बल्ला हाथ बढ़ा के पूरी शक्ति नाल मिलके यीशु जी तेरा बल्ला झूके चंगी हो जावागी तेरा बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला झूके बल्ला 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 यीशु जी तेरा बल्ला झूके चंगी हो जावागी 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 ताली बजा के मिल के पूरी खुशी नाल पूरे जोश नाल हे प्रभु यीशु आज मैं भी झूलो आज मैं आशीष दो कुछ मेरे जीवन में बदल दो मेरे जिंदगी में बदल दो मैं अपनी मारी गार दुखी हाँ हे प्रभु यीशु मैं दवाई लेकर जग चुकी हाँ मैं डॉक्टर को जाकर थक चुकी हाँ आज मेरे ऊपर दया करो मेरे ऊपर दर्द करो कुछ मेरे जीवन में बदल दो मेरे जिंदगी में बदल दो हे प्रभु यीशु मैं अपने पाप लहू नाल से बचत करो मैं थोड़ा बल्ला चुना है आज मैं आशीष दो अरे बल्ला चुना मैं चंगी हो जावांगी आशीष दो ताली बजा के हाथ बढ़ा के पूरी शक्ति नाल ताली हिला के नाचते होए बड़े बड़े तेरे कम ने यीशु मुर्दे बैठिए शांति नाल यीशु दा के मत्था टेके बैठ जाओ खुदावन दी यीशु साड़ी हजूरी विच है यीशु दी हजूरी विच यानी असी बैठे हाँ तुसी अपने सारे दुख तकलीफ यीशु नू दसो दो मिनट थोड़े परिवार बच्चे थोड़ी घरवाली जा थोड़ा घरवाला थोड़े डैडी मम्मी थोड़ी गड्डी थोड़ा बिजनेस जो भी है यीशु दे आगे रख लो परमेश्वर दे आगे रख लो खुदा दी हजूर विच परमेश्वर दी हजूर विच अपनी जो भी योजना है फ्यूचर प्लान आने वाला जिंदगी विच मैं की करना है वो सब कुछ यीशु दी हजूर विच रखो खुदा दी मर्जी की है मैं आके आ परमेश्वर दी मर्जी अते शैतान दी मर्जी दोनों अलग है योजना दोवें अलग है हालेलुया हाथ उड़ा के हालेलुया पिछले चार महीने की पगली की गल अमृतसरों एक परिवार इतने दो तीन वारी आ गया जो भी आ गया पहली वारी गड्डी खराब हो गया दूसरी वारी आ गया उन्हें मैनू लगता है चार वारी सुखिया है एतवार तीन वारी जो आ गया तीसरा वारी भी गड्डी खराब हो गया वो सोचिया इन्नी दूर आना फिर गड्डी खराब होना की फायदा है मैनू बोल रहा से मैं कहता तुसी एक गल ध्यान रख लो खुदा की मर्जी अते शैतान की मर्जी तुसी ढूंढना प्रभु की मर्जी है तू आना तेनू परमेश्वर ने परगावना
ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲਈ ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋਚ ਗਏ ਤੇਰਾ ਸੁਕਣਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਮੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਨਾ ਕਰੋ ਉਹ ਵਾਪਸ ਚਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੀਸਰਾ ਚੌਦਾ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਤੱਕ ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਢੂੰਡਣਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਿਆ ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਚਲੋ ਫਾਰ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਡੀ ਆ ਫਿਰ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂ ਹੁਣ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਵੀ ਆਦਤ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਖੋਜਣਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਹੀ ਰਹੇਗਾ ਸੁਣ ਲਿਆ ਸਾਰੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਰਹੇਗਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੋਚਣਾ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਵਜਨ ਪੜੂੰਗੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਥੇ ਰੁਕਿਆ ਸੀ ਦੂਜਾ ਕਿੰਗ ਉਹਦੀ ਪੰਜ ਵਾਰ ਦੀ ਆਟੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹਾ ਸੀ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਦੂਜਾ ਕਿੰਗ ਉਹਦੀ ਪੰਜ ਵਾਰ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕੀ ਆਪਾਂ ਢੂੰਡਣਾ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਦੂਜਾ ਕਿੰਗ ਉਹਦੀ ਪੰਜ ਵਾਰ ਦੀ ਆਟੇ ਤੋਂ ਭਜਨ ਬੜੋ ਸਿਸਰੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਖਬਰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਬੰਦੇ ਅਲੀਸ਼ਾ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਕਿ ਰਾਜਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾੜ ਸੁੱਟੇ ਸਨ ਰਾਜਾ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਪਈ ਹੈ ਰਾਜਾ ਦੁਖੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਦਾਸ ਮੇਰਾ ਸੇਵਕ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰ ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਰਾਜਾ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅਲੀਸ਼ਾ ਕੋਲ ਜਾਏਗਾ ਬੰਦਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਇਸ ਲਈ ਰਾਜਾ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਚਿੱਠੀ ਦਿੱਤਾ ਰਾਜਾ ਦੀ ਚਿੱਠੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਚਿੱਠੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੌਕਰੀ ਵਾਸਤੇ ਰਾਜਾ ਦੀ ਚਿੱਠੀ ਨਾਲ ਰਾਜਾ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਸੇਵਕ ਮਤਲਬ ਜੋ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਭੇਜਿਆ ਸਮਝ ਲਓ ਕਾਪੀ ਲਿਖਾ ਨੂੰ ਨਾਲ ਭੇਜਿਆ ਜਦੋਂ ਇੰਨਾ ਜੋ ਫੌਜੀਆਂ ਦਾ ਨਾਲ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਪਰ ਅਲੀਸ਼ਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਅਲੀਸ਼ਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਨੌਕਰ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨੌਕਰ ਇਹਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਦੇ ਕੇ ਅਲੀਸ਼ਾ ਨੇ ਨੌਕਰ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਸਤਵਾਰੀ ਜੋਰਦਨ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਨਗਾਣਾ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦਾਸ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸੰਗੋ ਵਾਜਨ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਸਾਡੀ ਇੱਛਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਇਹ ਗਲਤ ਸੋਚ ਹੈ ਆਪਾਂ ਵਾਜਨ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣਾ ਵਾਜਨ ਕੀ ਸੀ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਸਤਵਾਰੀ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਸਤਵਾਰੀ ਕੀ ਕਰਨਾ ਨਹਾਉਣਾ ਇਹ ਵਚਨ ਹੈ ਪਰ ਅਸੀਂ ਵਚਨ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣੇ ਕੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬੰਦਾ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੋ ਬੰਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਰਨਾ ਹੈ ਵਚਨ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹੁਣ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਨੌਕਰਾਣੀ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਅਲੀਸ਼ਾ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਉਸ ਲੜਕੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਘੱਟੇ ਘੱਟ ਤੁਸੀਂ ਨਹਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਵਜਨ ਉੱਤੇ ਚਲੋ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਅੱਗੇ ਨਹਾਇਆ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵਜਨ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣਾ ਜਿਹੜੀ ਵਜਨ ਕੀ ਹੈ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਚਰਚਾ ਆਉਣਾ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਐਤਵਾਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਐਤਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਰ ਦਿਨ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਜਿਸ ਪਰਿਵਾਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵਿੱਚ ਉੱਤੇ ਕੁਦਾ ਹੈ ਵਜਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸਾ ਅਸੀਂ ਰੁਸ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਰੁਸ ਕੇ ਬੰਦਾ ਰੁਸ ਕੇ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਨਾਨੀ ਪਤੀ ਤੋਂ ਰੁਸਤੀ ਸੀ ਜੋ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਰੁਸਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਗਲਤ ਗਏ ਬੱਚਿਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਂਦਿਆ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕਈ ਲੋਕ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਫਾਰ ਜੀ ਮੇਰੀ ਘਰਵਾਲੀ ਰੁਸ ਕੇ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੱਪੜਾ ਖਰੀਦ ਕੇ ਦੇਣ ਕੇ ਲਈ ਜਾਂ ਮੈਂ ਭੇਜਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੀ ਰਹੋ ਕੀ ਪਤਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮੈਂ ਭੇਜਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਰੁਸ ਗਈ ਹੈ ਬਰਕਤ ਕਦਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਹੀ ਹੈ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਸ਼ਾਦੀ ਜਦਾ ਸਾਕਰਮਨ ਦੁਆਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਏਕ ਬਣਾਇਆ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰੁਸ ਕੇ ਰਹੇਗਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਇਰ ਟੇੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪੌੜੀ ਟੁੱਟ ਗਈ
चढ़ नहीं सकते। इसका मतलब पता कि एक संत कहता है जेकर करवाली रुस के रहेगा जब बंदा कोई भी रुस के रहेगा वो इस तरह होता है पौड़ी टूटी है वो ऊपर नहीं चढ़ सकता, मतलब आगे नहीं बढ़ेगा। हूँ तुसी आप सोच लो क्यों साढ़े परिवार अगे नहीं बढ़ता है, पौड़ी टूटी है या कोई ना कोई टूटा है, दो में प्यार विच नहीं रहिंदा है। हालेलुया, हाँ थोड़ा के हूँ हालेलुया। ये वचन नो ध्यान नाल सुनो, इतो सुन के गेट तो पहले इतने सुट के ना जाओ। ये वचन सारे तुसी अपने घर विच की करना, वचन उत्ते चलना, रुसन वाली कोई भी गल ते नहीं रुसना, पति जो बोलना तुसी करो। संत बोलस की कहता है जिस तरह यीशु मसीह ध्यान नाल सुनो कलीसिया दे सिरे, इस तरह पति साढ़े परिवार का सिर है। जिस तरह हूँ अगे जिस तरह असी सारे यीशु दा शरीर दा अंग है, इस तरह करदे सारे जिया पति दा शरीर दा की है अंग है। हूँ तुसी इसलिए मैं बोला रुसका है जो गरीब बंदे दा पैर टूटा है जा पौड़ी टूट गया अगे नहीं चढ़ता है। हालेलुया, वजन उत्ते चले हाँ तो बरकत मिलता है। सो इसलिए खुदा ने की किया है जो शैतान उत्ते जोर लगाया, की जोर लगाया ना मानो दसिया नहीं ना खाना, तू एलीशा दी गल ना सुन, तुहानू शैतान बोलना तू फादर जी दे गल ना सुनो, फादर जी आईवें बोलते रहे एतवार आ जाओ एतवार आ जाओ, अगले हूँ एकदम सानू चोना के लिए मौका नहीं मिलना। बहुत कुछ शैतान द्वारा विच भूखना है जिसका सब भूखते रहते ना, इस तरह शैतान भूखते रहता फादर जी बहुत कुछ बोलना है, फिर तुसी बोलेगा फादर जी गलती हो गई, चर्च नहीं आया, चोना लगाने के लिए सारे बीमार हो गया, मैं बोलना ये चंगा हो गया ना और मैं की करना, मैं बोलना चंगा हो गया क्यों, वजन उत्ते नहीं चले हाँ बरकत नहीं होना है। अगे वजन में इसलिए वजन में चो असी सुनया है, वजन में चो की दसिया ना तू बोला तू किसी की गल नहीं सुनना, आप चलिए जेकर जाना सी वो पूरी जिंदगी कोड उदे विचो नहीं दूर होना सी, नाल उस बीमारी विच बंदा की होना सी, बोलो सारे की होना सी, बोलता नहीं है की होना सी, मरना सी, की होना सी, इसलिए असी भी रुसके रुसके मर जाता है। मैंने कित एक संत ने एक गल दसिया, एक बंदर सी दरख्त उपर बैठा, ध्यान नाल सुनो इतने कोई नहीं है, वैसे एक बंदर सी वो सप दे उत्ते दरख्त उपर बैठा सी, वो एकदम चाल मारिया, चाल मार के वो सोचिया कोई डंडा है, पर एकदम चाल मार के पकड़िया है वो सप सी, डंडा नहीं सी, एक डंडे तो दूसरा डंडे नू सप जा रहा सी, सप ने डर दे मारे की किया जो बंदर दे गले नू कुटिया है, बंदर डर दे मारे की किया सप नू पकड़ के बैठा, आधे घंटे के बाद दोनों तले मर गया गिर गया है, डर दे मारे मर गया। बस साड़ी आदत यही है, दुनिया भी चीजा ने पकड़ के बैठा, पैसा पैसा पैसा, इहदे बाद मैं की करना की करना, वो पैसा लेके कितने जाना। कल परसों की गल है चोना लगाने का समय किसी नू सप मारा मर गया, मैं एकदम यही सोचिया जलंधर साइड से कितने, मैं एकदम सोचिया, मैंने प्रार्थना के लिए आखिया मम्मी की डेथ हो गया बोलने के बाद, मैं एकदम सोचिया जो पूरा महीना कट्ठे किते किते चल गया, बच्चू सुन लिया नो सप अते किए बंदर वांग पैसा नू पकड़ के ना बैठो, रादर उदी जगह तुसी यीशु नू फड़ो, यीशु ने आख्या है जो मेरे नाल तुरो। हालेलुया हालेलुया। अगे जड़ो वचन है जो दूजा किंग उदी चार बाती अठती है तो असी पढ़ना है, जदो हम सब्जी विच जगर आ गया। हालेलुया शैतान दा योजना की सी, सारे सेवादार नू मारना सी, देखिया नहीं शैतान ने की योजना कीता है, सारे ने की करना सी मारना सी, पर परमेश्वर दी योजना की सी तू संतान दे कोल जा प्रार्थना करा के काओ, समझ लगी मेरी गल, पर कईयां नू शैतान दस दिता तू कुछ नहीं करना, कहो जी कोई गल नहीं, वधिया है साड़ी आदत यही है,
करो जी कोई गल नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो जो वचन में लिखा है संतान को जाके प्रार्थना कीता की हो गया वो जिगर दूर हो गए। हालेलुया हाथ उड़ा के इस तरह मैं कहता हाँ तुसी हर दिन की करना है प्रभु की योजना खोजना है। रोज परमेश्वर की योजना खोजना। कोई भी चीज तुसी हाथ में लिया मैं कहता रोटी नहीं पानी पीने का समावो एक सलीब का निशान बना के यीशु नु याद करके पी लो। खुदा तू ही बनाए ना पानी इसलिए पानी नु ब्लस कर तां जो जदों मैं पानी पीना है उदे नाल मैं तंदुरुस्त होना नाल मेरा प्यास बुझना है नाल मैं तेरी सेवा कोई भी छोटी जी कम करन दो भी तुसी की करना बाप बेटा करो भावे लंगर उत्ते मैं प्रार्थना करके इत्थे वंडदा मैं कहता फिर भी तुसी चकन दो माला एक सलीब का निशान बनाओ। हालेलुया संत बेनेडिक्ट जी ने आखिया जदों भी तुसी सलीब का निशान बाप बेटा ते रूह बात नाम ते मैं देखिया कईयां नूं नहीं आउंदे बाहू जी जदों बादशाह ते लैण दा समां आउंदा है बाप बेटा नहीं आउंदे लोहन। हालेलुया चलो जदों बाप बेटा करन दा समां तुसी एक गल याद रखना सलीब का निशान द्वारा जड़ा दुष्ट आत्मा मैनू तंग करता है उस चीज चो मैनू बचाउंदा है। हालेलुया सुन लिया सारे जदों मैं सलीब का निशान करके कोई भी कम करेगा जड़ा शैतान मैनू तंग कर रहे उस शैतान की शक्ति उत्ते खत्म हो जाएगी। हालेलुया जदों पासपोर्ट जमा करन वास्ते जान वाले ने मैं की कहता है उस पासपोर्ट के उत्ते एक सलीब का निशान बना के दे दो परमेश्वर करना है खुदा की मर्जी ढूंढ लो मैं कहता। हालेलुया संत मत्ती दी अंजील उदी 17:27 चार ये दो सी पढ़ना जिस तरह देखो प्रार्थना दे लगन में जो प्रार्थना करन द्वारा की हो गया उत्ते परमेश्वर की आत्मा की शक्ति आ गई जिगर कदम हो गया खुदा की योजना। हालेलुया मैं सिर्फ तुहानू कहंदे आ परमेश्वर की योजना नू समझना जरूरी है। हालेलुया हाथ उड़ाइए हालेलुया वचन पढ़ो सिस्टर जी। इस उत्ते पत्रस ने यीशु नू कहा प्रभु जी ये बहुत चंगा है कि असी इत्थे हाँ जेकर तुसी चाहो ता मैं तीन दिन एक मिनट संत मत्ती दी अंजील 27:27 उदी चार बाप चार ये तो हालेलुया वचन पढ़ो। उसने उन्होंने कहा मैं एक बेकसूर नू मौत दी सजा दे लई पड़वा के उस नाल पाप कटिया है पर वो बोले इस नाल सानू की तू जान अते तेरा कम इस ते यहूदा चांदी दे ध्यान नाल सुनना ओह 30 सिक्के मंदिर विच सुट के ही ओथो चला गया अते जाके आत्महत्या कर लई। की हो गया उथे ये पता है कौन है यहूदास करिया था शैतान ओदे विच घुस गया शैतान दी मर्जी दा नाल तुरन दा करके की हो गया धोखा दिता की ने धोखा दिता यीशु नू धोखा दिता है उदे करके उदे दिल तड़पना शुरू हो गया अंध की बन गया शैतान दी मर्जी दे मुताबिक तुरन वाले दा अंध की बन गया। वचन की कहता है वो आत्महत्या कीता है मतलब अपने आप नू हत्या कीता। इसलिए कल याद रखो तुसी हमेशा लगातार खुदा दी मर्जी नू खोजना। अगे वचन में लिख गया है लुका दे अंजील उदी 22:80 ए तो असी पढ़ते हाँ जिते जो पत्रोस पाप किता फिर देखो उसने की किता खुदा दी मर्जी दा मुदा खुदा तो की मंगिया है माफी मंगिया इसलिए परमेश्वर ने बचाया। असी आज प्रार्थना करना यीशु आज तो लेके मैं की करना है खुदा दी मर्जी नू खोजना। सारे हाथ जोड़ दो चौकड़ी मार के बैठो ए प्रभु यीशु आज तो लेके मैं खुदा दी मर्जी नू खोजना है और कुछ नहीं है मैं परमेश्वर दी मर्जी नू खोजना है तां जो आज प्रभु यीशु तुहानू चंगाई देना। खुदा दी मर्जी की है हर एतवार मैं यीशु मसीह पौन में कल्ले नहीं सारियां नू लेके आवना पिंड दे लोहा नू सारियां नू
मैं कल्ले नहीं आना, मेरे दोस्त मेरे रिश्तेदार, तुसी अपने रिश्तेदार नू शनिवार कार लेके रख लो अते एतवार उन्हें अपने नाल ले जाना। इस तरह जदों असी खुदा दी मर्जी नू खोजना शुरू करेगा परमेश्वर आशीष देना। शायद प्रभु की मर्जी है तुसी सेवा करना, ढूंढ लो खुदा की मर्जी की है, प्रभु की मर्जी है, यीशु की मर्जी खोजेगा तां असी बच जाएगा। अपनी मर्जी नहीं, मेरी मर्जी बहुत कुछ है, अज मैं और कितने जाना। इन कहते अपा आदमियत तौर पर अगे बढ़ना, लगातार प्रभु की मर्जी नू खोजना। जदों खुदा की मर्जी खोजना शुरू करेगा थोड़े लिए यीशु मसीह बहुत दूर नहीं होगा, थोड़े लिए यीशु मसीह बहुत नेड़े पेगा। खुदा की मर्जी खोजना शुरू करेगा, ए यीशु मैनू शक्ति दो। सारे एक मिनट खड़े जाइए, सारे असी एक वचन गाऊंगा। ए दाऊद का पुत्र यीशु, थोड़ी मर्जी के मुताबिक चलने के लिए मैनू शक्ति दो। नाल असी शारीरिक चंगाई की प्रार्थना करेगा अज तो लेके। तुसी देखिया माई हवा ते बाबा आदम किदी मर्जी तुरिया सी, किदी मर्जी तुरिया, शैतान की मर्जी की हो गया, खुशी तो बाहर कट दिता, मतलब दुखी हालत विच मरना पड़ा सी, खुशी खत्म हो गई। इस तरह जो असी शैतान की मर्जी के मुताबिक तुरेगा उसी वक्त तुहानू खुशी मिलना है। फल खाण का समा शायद उन्हें मीठा लगे, शराब पीण का समा तुहानू कुछ की है मिलना है, कुछ बाद विच तुसी रोना शुरू करेगा। शैतान नाल तुहाडे दोस्त रिश्तेदार तुहानू शैतान प्रेरणा देना, पीलो पीलो, शैतान की मर्जी ना खोजो। जीसस यीशु कहता है ना पीलो जी, वचन में चिल गया जदों माई हवा तो बाबा आदम शैतान की गल सुन के फल कट काया है, उन्हें कट दिता। लगातार आज तो लेके की करना है, खुदा की मर्जी नू खोजना। हालेलुया लोत नू परमेश्वर ने किया कि पीछे मोड़ के नहीं देखना, खुदा की मर्जी की है तू आगे तुरना। इदा मतलब तुहानू भी मैं समझाना, जिस इंसान विश्वास विच हो गया ना उस इंसान नू कहिंदा, जिस इंसान यीशु विच आ गया विश्वास में आ गया वो इंसान कभी पीछे नू नहीं जाना। मतलब की है जड़ा पुराना पुरानी जगह विच तुसी जांदा सी ना जाओ कहिंदा है, फिराना पुराना जगह विच तुसी तुरदे फिरदे नहीं जाओ। एक बारी तुसी परमेश्वर वल तुरिया है तू आगे ही तुरो। समझ लगी मेरी गल? सारे इधर देखो, हालेलुया खुदा ने जो विश्वास विच तुसी आ गया, वचन के कहिंदा आगे तुरो, इहदा मतलब उस विश्वास विच तुसी आगे तुरो। जो यीशु विच आ गया तुसी उस यीशु विच ही तुरो, पर उदी घरवाली ने पीछे मोड़ के देखिया, मतलब पुरानी आदत वल चल गई, पुराने कमों वल चल गई। शैतान उन पीछे मोड़ने के लिए प्रेरणा सानू भी देना। तुसी सोचना है जो मैं पगले और कितने जाता सी मेरे बहुत कुछ सी, हूँ यीशु वल तुरना शुरू हो गया, मेरे घर विच परेशानी शुरू हो गया, खुदा ने तुहानू परिकावना है। संत बोलो जो लोगों ने कत्ल करने दसो उन्हें कोई परेशानी नहीं, जो वो अपना विश्वास चढ़ के यीशु नू अपनाया लोग उन्हें कत्ल करने के लिए तुरदा सी, देखिया नहीं। सोई से तरह जिस इंसान विश्वास विच हो गया वचन के तू आगे तुरो। शैतान और कुछ बोलना, परमेश्वर और कुछ बोलना आज तो लेके। असी इसलिए खुदा की मर्जी के उत्ते चलना है, प्रार्थना दे लगन परमेश्वर की मर्जी। मैं कहता बचो किसी की गल ना सुनो, ज्यादा पालतू गल ना करो, घर भी प्रार्थना के लगन में ज्यादा तुरो। वो करके ना सोचो घर जाके मुँह बड़ा करके रखना, फादर जी ने दसिया कोई गल ना करो, पति घर वाला बड़ा गरीब बंदा कुछ बोल के दे के देगा, सब्जी कि ठीक है मैं खरीद के आया, बोलता नहीं। फादर जी ने बोला नहीं बोलना ना, वधिया गल बोलना, वधिया गल सुन लिया सारी जी मेरे उत्ते दास उठो। कपड़ा धोने के लिए बोला, कुछ बोलता भी नहीं, कपड़ा लेके जा रहे, तू बोलती क्यों नहीं है, बोलो हाँ जी मैं कपड़ा धो रहा। कहते फादर जी ने बोला मुँह बंद रखना, सारे कुछ मेरे उत्ते ना सुटो। मैं इसलिए तुहानू दसिया ज्यादा
गल करन दा समय इंसान पाप करता है, ज्यादा बोलना शुरू हो जाए गुआंढी दा करदे उत्ते गल चलेगी नहीं है। उत्ते यही है, उहदी कुड़ी यही है, उहदी कुड़ी वाह गई, उहदा मुंडा वाह गया, वो ही है। साढ़े घर विच यही हालत है, साढ़े घर वह भी वाह गया, साढ़े घर विच बच्चा साड़ी गल नहीं सुनता है, साड़ी कुड़ी नूं कहिंदा शादी करो, वह कहिंदा मैं इहनूं नहीं करना, मैं और किसे नूं ढूंढ के रखिया। साढ़े घर विच यही हालत है। आपां किसे दीआं गल्लां वल ध्यान ना जाओ, परमेश्वर यीशु वल तुरना मैं कहता। सुन लिया, जेकर तुहाडा पति तुहानूं कोई भी गल कहना उत्तर दे दो। तां मैं कहता मैं सोचिया मैं हाथ नाल गिलास उठाउणा, मैं उठाउंदा ना, मेरा शरीर दा इक अंग है मेरा हाथ। इस तरह पति दा शरीर दा अंग कौन है? पति है, पत्नी है, उहदी घरवाली। ये याद रखिए आपां तुहानूं उत्ते खुदा दी आत्मा है। इन्हें कहता ताल मिल के तुरना, दोवें कट्टे ताल मिल के तुरना, हाथ जोड़ना, हाथ ताल मिल के। इन्हें कहता है उत्ते खुदा की बरकत है। हालेलुया, हालेलुया। सो आपां इसलिए की करना, अज तो लेके परमेश्वर वल ध्यान लगाना, खुदा वल ध्यान लगा के आपां तुरना, तां जो साढ़े घर विच खुदा की आत्मा कम करे। हालेलुया, हालेलुया। सारे उच्ची बोलो हालेलुया, हालेलुया। यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी वडियाई होवे, हालेलुया, हालेलुया। ताली बजाके हाथ उड़ाइए, हाथ उड़ाइए। हाथ उड़ा के यीशु हालेलुया, सारे उच्ची बोलो, थालियां बजा के हाथ उड़ाइए, थाली बजा के यीशु दी उड़ियाई करो उच्ची, हालेलुया।
जिंदगी है। हालेलुया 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 बोलो जी बोलो जीसो उठाइए सारे बहुत लोहान प्रभु यीशु आज खास करके शांति देता है और मैं देख रहा हूं जागरण प्रार्थना में चाउन द्वारा शांति मिल गया आज दी प्रार्थना द्वारा शांति मिल गया ओ सारे हाथ उठाओ जिन्होंने जागरण प्रार्थना में आ गया शांति मिल गया आज दी प्रार्थना में चाउन द्वारा शांति चंगाई मिल गया हाथ उठाइए जिन्होंने कमर दुखदा ठीक हो गया हाथ उठाओ सिर में तकलीफ जो भी है दोवे हाथ उड़ाओ जिन्हों चंगाई मिल गया जखम सुखिया एलर्जी दूर हो गया गिल्टियां दूर हो गया जोड़ा में दर्द है कुटरे थे पैर थे नीचे नहीं बैठ सकता सी दर्द तो चुवा मिली इस तरह सारे हाथ उड़ाइए घर विच बरकत आ गया जो हाथ उड़ाया है ध्यान नाल सुना प्रभु यीशु तुहानू छूया है जिन्होंने हाथ उड़ाया जिन्हों शांति मिली उन्हें सारे ने यीशु ने छूया जिन्हों का जखम सुखिया जिन्हों के परिवार की परेशान दूर हो गए नशा चढ़ दिता वो भी हाथ उड़ा जे अगर कोई है इतने लगातार आने द्वारा नशा चढ़ दिता हाथ उड़ा के रखो जिन्हों बरकत मिली शांति मिली जो हाथ उड़ाया थोड़ा मेरे वाला जो यीशु यीशु बोलते हुए आना यीशु का नाम लेंदे हुए आना
जो असी गफागी दिंदे सानू और भी बरकत मिलता है। इसलिए जिन्हानू कोई भी बीमारी तो शिवा मिल गया सारे अगे आ जाओ, सारे अगे आ जाओ जिन्हानू कोई भी परेशानी, क्योंकि वचन कहता है मैं इसलिए तुहानू छूया है तुसी जाके लोगों ने दसना, मैं इसलिए जागरण प्रार्थना का समा तुहानू शांति बचिया लोगों ने दसना, मैं इसलिए तुहाडे घर विच बरकत पाया ता तुहानू कोई भी बीमारी बीमारी तो इसलिए छूया ता जो तुसी जागरण प्रार्थना विच जदों भी आ गया बरकत आ गया खुदा दी आत्मा कम कीता। मैं कहना हालेलुया हालेलुया। अंकल दसे चार पांच दिन तो इन्हां दे जोड़ां विच बहुत ज़्यादा दर्द हो रही सी, अज दी प्रार्थना विच प्रभु यीशु ने जो जोड़ां विच दर्द सी उस दर्द तो इन्हां नूं शिफा दित्ती, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करो। हालेलुया छाके यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। हन की आ छोटा बच्चा है इन्हां दा, इसकी उंगल जो पत्थर कटने वाली मशीन है चीची उंगल हाथ दी चीची वो मशीन के आ गई सी टुट गई सी। डॉक्टर ने जवाब दे दिता सी, बहुत डॉक्टर को गए, डॉक्टर ने जवाब दिता कि टांका नहीं लगेगा उंगल टुट चुकी है, पर दसदे हैं कि यीशु मसीह पवन दे विच आ गए अते इन्होंने फादर जी को प्रार्थना करवाई। जो फादर जी को प्रार्थना करवा के गए तो यह उंगल अपने आप जुड़ गई, जो डॉक्टर ने जवाब दे दिता सी वही उंगल हुण अपने आप जुड़ गई है, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हां। हालेलुया के एक बार क्लोज कर लो, एक एक मिनट करो क्लोज करो। देखो परमेश्वर ने किन्ने बड़ा चमत्कार किया, जड़ा उंगली टूट गया है कट गया, की हो गया सी उंगली नू पट्ठे कुतरन वाली मशीन दे विच आ गई सी जिसके कारण टूट गई सी पूरी। ओ यीशु अगे अते डॉक्टर ने जवाब दे दिता सी कि उंगल नहीं जुड़ सकती, टांके भी नहीं लग सकते, इसलिए किसी ने भी टांके नहीं लाए, पर विश्वास के नाल यीशु मसीह पवन दे विच आ गए, फादर जी दे कोलो प्रार्थना करवाई तो उंगल अपने आप जुड़ गई, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हां। तालियां बजा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। हालेलुया हालेलुया। ए आंटी जी दसे ननु 3 साल तो लोन दी अप्लाई कर रहे से पर लोन नहीं मिल रहे से, कहिंदे फादर जी ने इन्हां नूं ऐतवार नूं दस्सिया सी कि प्रभु जरूर कोई ना कोई बरकत घर विच देगा, ताए कहिंदे कि इन्हां नूं अज 3 दिन हो गए, इन्हां नूं 3,00,000 लोन मिल चुका है, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हां। ताली बजा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। हालेलुया हालेलुया। ए आंटी जी दसदे हन कि बहुत समय तो इन्हां नूं चक्कर आंदे सी, हमेशा चक्कर आंदे रहंदे सी, पर दसदे हन कि जदों तो इन्होंने यीशु मसीह पवन दे विच आना शुरू किया है तो इन्होंने जो चक्कर की बीमारी सी वह दूर हो गई, हुण दसदे हन कि अज बिल्कुल ठीक हन, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करो। हालेलुया जाके यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। देखो कितना बड़ा चमत्कार यीशु मसीह पवन विच लगातार आ जाओ, खुदा की मर्जी के मुताबिक चलना शुरू करो, एतवार मेहरबानी करके कोई कम ना करो, हुण भी तुसी घर जाना की करना, घर विच जाके बाइबल पढ़ो उच्ची पढ़ना, बरकत देखो किन्नी होना है। हालेलुया हालेलुया। मैं पालतू कमरे तो बाहर नहीं आता, मैं बाइबल उच्ची पढ़ता, गला भी खराब हो गया फिर भी मैं छोड़ता नहीं, ये सारे हुंदा है, अपा इंसान है गला खराब हो जाएगा वो सारे हुंदा है, पर प्रभु दे काम कभी नहीं छोड़ना। हालेलुया हालेलुया। पेंडर से इन्हां नूं वीरवार नूं इन्हां दी शुगर भी 650 हो गई सी अते वीपी भी 350 हो गया सी, पर इन्होंने लगातार अपने घर विच 9 वार यीशु मसीह पवन दी मां मरियम दा नवीना कार्ड पढ़िया, अते जो इन्होंने 9 वार नवीना पढ़िया तो यह कहते इन्हां दी शुगर भी नॉर्मल हो गई, वीपी भी नॉर्मल हो गया, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करते हैं। ताली उचा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। ए आंटी जी दसदे हन कि इन्हां दी बखी दे सज्जे पासे बहुत दिनों तो दर्द रहिंदी सी, ये दसदे हन कि अज दी प्रार्थना विच भाग लैण द्वारा प्रभु यीशु मसीह ने इन्हां दे बखी दे दर्द तो इन्हां नूं शिफा दित्ती है, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हन। ताली बजा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। ए भैण अपनी दूसरी गवाही दसदे, कहिंदे इन्हां ने गां खरीदनी सी पर गां बहुत महंगी मिल रही सी, कहिंदे से 35,000 तो असीं घट नहीं देनी, पर ये कहिंदे कल जागरण प्रार्थना इत्थे अटेंड करके कल जदों अपने घर विच गए ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਜਾ ਕੇ ਗਾਂ ਖਰੀਦਣ ਦੇ ਲਈ ਸੋਚਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਗਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 26,000 ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਗਈ, ਇਸ ਲਈ
प्रभु यीशु दा धन्यवाद करते हैं। हालेलुया जाके हालेलुया हालेलुया। ए पैंगल एकल ध्यान नाल सुनो, खुदा दी बरकत सिर्फ चंगाई वास्ते नहीं है, साड़ी जिंदगी विच जिते किते परमेश्वर दी शक्ति दा लोड़ है उस जगह विच खुदा कम करता है। इसलिए मैं कहता ईमानदारी, असी शायद चंगाई के लिए आएगा, खुदा और कुछ करना है। एक बहन ने इतने आ गया ना, तुसी युवानु याद नहीं शायद, वो कहती सी मैं चंगाई के लिए आ गया, पर उदे घर विच दो कुड़ियां किसी का रिश्ता नहीं हो रहे, मैं ठीक नहीं हो गया, मेरा तिना कुड़ियां दी रिश्ता हो गया, देखिया नहीं जो खुदा और कुछ सोच, पर असी परमेश्वर नु नहीं छोड़ना। तुसी आ गए चंगाई के लिए, खुदा ने पता सी इनू मैं ठीक करना है छोड़ना है, इसलिए परमेश्वर ने उन्हें चंगाई नहीं दिता, पर खुदा उन्होंने घर विच और कुछ सोचा सी, उन्हां दोवे तीनां कुड़ियां दी शादी हो गया, वधिया घर विच पहुंचिया। हालेलुया हालेलुया। ए पैन दसदे हन कि 20 दिनां तों इन्हां दी कमर दे विच दर्द हुंदी सी, कमर तों दर्द शुरू हो के लत विच जांदी, सज्जी लत दे विच, अते दसदे हन कि उस दे कारण ए बहुत परेशान हो गए। ये दसदे हन कि अज दी प्रार्थना विच जदों ये भाग लै रहे सी, इन्हां दे सिर दे उपर फादर जी ने हथ रख्या अते प्रार्थना कीती, तां ये दसदे हन कि उस दे वक्त इन्हां दे कमर दे विचों एकदम पटक करके आवाज़ आई, अते जो कमर दे विच दर्द सी, लत दे विच दर्द सी, वह बिल्कुल ठीक हो गई। इसलिए प्रभु यीशु दा धन्यवाद करदे हां। हालेलुया के यीशु दी आई करी, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। हालेलुया हालेलुया। इतना दसे इन्हां नूं 4 हफ्ते हो गए लगातार यीशु मसीह पावन विच आउंदिया, इह कहिंदे 30 साल तों शराब दे नशे विच सी, 30 साल तों दारू पी रहे सी, पर जदों ये अज चौथा हफ्ता है ये प्रा कहिंदे इन्हां ने दारू बिल्कुल छड्ड दित्ती, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हन। तालियों जाके यीशु दी बड़ाई करो, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। सारे उच्ची बोलो हालेलुया हालेलुया। ए पैन दसदे हन कि 20 दिनां तों इन्हां दे सिर दे विच बहुत दर्द हुंदी सी, ये दसदे हन कि अज दी प्रार्थना विच भाग लैण द्वारा प्रभु यीशु मसीह ने इन्हां दे सिर दे दर्द तों इन्हां नूं छुटकारा दित्ता है, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हां। थाली उजा के यीशु दी बड़ाई करिए, हालेलुया हालेलुया। इत्ता दसदे हन पिछले एतवार जदे आए सी, इन्हां दे दंदां विच दर्द बहुत हुंदी सी, इह कहिंदे जदों इन्हां ने इत्थे आके फादर जी कोलों प्रार्थना कराई ता दंदां दा दिल दर्द बिल्कुल ठीक हो गया, हुण इन्हां नूं कोई दवाई दी वी लोड़ नहीं पई, बिना दवाई दे प्रभु यीशु ने इन्हां दे दंदां दे दर्द नूं दूर कीता, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हां। कोई फर्क नहीं पै रहा सी, यीशु मसीह पावन विच आके प्रार्थना विच भाग लैण द्वारा प्रभु यीशु मसीह ने इन्हां दे मुंडे नूं ठीक कर दिता है, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करते हां। थाली जाके यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। ए ता कल्लू तो आया है, ए कहंदे ए मेडिकल नशा करते सी, पर हुण इन्हां नूं 3-4 महीने हो गए लगातार यीशु मसीह पावन विच आउंदे आ, ताई कहंदे ने जो मेडिकल नशा करदे से नशा बिल्कुल छड्ड दित्ता, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करते हां। हालेलुया जाके यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। जदों असीं गवाही दिंदे हां, एक गल ध्यान ना सुना, जो सानू बरकत मिलिया जदों असीं दूसरे नूं सांझा करना शुरू करेगा, यीशु दा नाम ऊंचा हो रहे जिहदे द्वारा तुहाडे घर विच खुदा होर भी बरकत देणा, वचन विच लिखिया ना, इसलिए मैं तुहानूं चंगा करना तां जो परमेश्वर की महिमा होना। कई लोग चंगाई हासिल करके बैठे रहिंदा है, कई लोग चंगाई हासिल करन दे बाद गुआंढियां नूं भी नहीं दसदा, मैं कहिंदा सारिआं नूं पिंड विच हरेक नूं दसना। कई लोग चंगाई हासिल करन दे बाद फिर चर्च भी नहीं आउंदा है, बस जो मंगिया मिल गया, उहनूं वध परेशानी परमेश्वर दिंदा है। हालेलुया हालेलुया। ए बैन दसदे हन कि कल तों ही इन्हां दे मोढे दे विच बहुत दर्द हो रहे सी, सज्जा मोढा बहुत दुखदा सी, ये दसदे हन कि अज जदों फादर जी ने सिर दे उपर हथ रख के इन्हां दे प्रार्थना कीती तां दसदे हन कि मोढा बिल्कुल ठीक हो गया, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्नवाद करदे हां। हालेलुया जाके यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। ये अंकल जी दसदे हन इन्हां दे दोनां लत्तां विच बहुत ज्यादा दर्द रहिंदी सी, ये कहिंदे लगातार यीशु मसीह पावन विच आउण द्वारा प्रभु यीशु ने दोनों लत्तां दी दर्द दूर कर दित्ती, अते नाल ही कहिंदे कदी कदी नशा कर लैंदे सी, बीड़ी वगैरह पी लैंदे सी,
पर लगातार जो यीशु मसीह पावनी चौन द्वारा प्रभु यीशु ने उन्होंने सारे नशे तो भी इन्हें आजाद कर दिया, इसलिए प्रभु यीशु का धन्यवाद करते हैं। थाली बजा के उच्ची आवाज नाल हालेलुया हालेलुया, सारे थाली बजा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। जिस तरह यीशु ने आके जीवन बदल गया है, जब यीशु आ गया इस भाव का जीवन बदल गया। हालेलुया हालेलुया। ए पैन दूसरी गवाही दस रहे हैं कि जो प्रार्थना चल रही थी उस वक्त इन्हों चिट्टे कपड़े पाए हुए प्रभु यीशु के दर्शन हो गए, इसलिए प्रभु यीशु का धन्यवाद करते हैं। ताली बजा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। एक ता दस्सन इन्हों दा ब्रदर इन्हों दा भरा जो फौज दी भर्ती दे लई गया सी तां उन्हां नूं मेडिकल कराना सी, उस तो पहला ये पिछले तो पिछले एतवार यीशु मसीह पावन विच आके प्रार्थना करके गए, ताए कहते इन्हों के भरा जो मेडिकल होना से मेडिकल हो गया, सारी रिपोर्टा नॉर्मल आई है, इसलिए प्रभु यीशु का धन्यवाद करते हैं। ताली बजा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। हालेलुया हालेलुया। ए आंटी जी दसदे हन कि जदों फादर जी ने प्रार्थना की सी तां इन्हां दे मोढे दे विच अते पूरे शरीर दे विच बहुत दर्द हो रहे सी, पर जदों फादर जी ने प्रार्थना की इन्हां दे सिर दे उपर हथ रख के तां उस वक्त इन्हां दा जो शरीर दे विच दर्द सी मोढे दे विच दर्द सी और दर्द बिल्कुल दूर हो गया, इसलिए प्रभु यीशु दा धन्यवाद करदे हां। थाली बजा के यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी स्तुति होवे। हालेलुया हालेलुया। खुदा दे आगे हालेलुया हालेलुया। ए पेंडसे नरिया ए दोनों बेटियां हन एथे आईया अते ए कहंदे कि इन्हां ने मना कीता सी कि तुसी नहीं आणा, अज बारिश दा चांस सी, पर इन्होंने दसिया कि जो कुछ असं प्रभु के नाँ से सहन करेंगे खुदा सानू बरकत देगा, तो यह कहें कि जो इतने आईया तो इन्होंने देखा कोई बारिश नहीं, कोई परेशानी नहीं, बिल्कुल सही सलामत प्रभु यीशु के नाम से यीशु मसीह पवन में पहुँच गई, इसलिए प्रभु यीशु का धन्यवाद करते हैं। हालेलुया यीशु दी बड़ाई करिए, यीशु तेरी स्तुति होवे, यीशु तेरी